नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपको फ्री में ज़ुकाम की दवाई बता रहा हूँ, जो अपने किचन में मिल जाएंगे सारे सामान ओनली फॉर फ्री में। क्या हुआ, आज बच्चों को और मेरे को ज़ुकाम हो रहा था तो बना रहा था मैं तो, लेकिन मैंने सोचा कुछ दोस्तों में भी शेयर करें ताकि सब इसका फ़ायदा उठा सकें। मैं गांव से ही हूँ और इसलिए मैंने सब सामग्री पहले से तैयार कर ली है। गैस तो है नहीं, बस चूल्हे में ही भगोनी में कम से कम 1.5 गिलास के समथिंग पानी डाल दिया है पहले से, ताकि वीडियो ज़्यादा लंबा न हो। करना क्या है दोस्तों, आपको कुछ भी नहीं करना, ओनली वो फ्री में नुस्खा है। ये एक चीज़ की और कमी थी, हल्दी। तो हमें इसमें सबसे पहले क्या डालना है, वैसे अगर आपके पास गैस वाला चूल्हा हो तो आप उसका उपयोग कर सकते हैं, क्योंकि उसमें जो ये आग है स्लो मोशन पे चलना चाहिए। और या तो लकड़ी का चूल्हा है, गांव में गैस की तो इतनी हो ही नहीं, तो इसमें क्या फ्लेम कम ज़्यादा होती रहती है। इसलिए मैंने भगोनी में 1.5 गिलास पानी डाला ताकि थोड़ा और जल्दी उबाल सके। वीडियो को ज़्यादा लंबा न बनाते हुए मैं आपको बताता हूँ कि ये नुस्खा मैं ही नहीं, हमारे पूरे परिवार के सारे यूज़ करते हैं और ये बहुत ही कारगर है। फ्री में कोई ज़्यादा कुछ पैसे की दिक्कत भी नहीं है, अपने किचन के जो सामान है उनमें ही मिल जाएंगे सारे आइटम, और एकदम 5 मिनट में ही आपको इससे आराम मिल जाएगा। तो हम चलते हैं। सबसे पहले जो हमने भगोनी में पानी लिया है उसमें हल्दी डालते हैं, ये इतनी, चम्मच भी प्लास्टिक है, ये इतनी हल्दी अब हम उसमें पानी में डाल देते हैं। और उसके बाद सबसे पहले डालेंगे हम दालचीनी। ये दालचीनी के टुकड़े कर रखे हैं मैंने, ये दालचीनी है और ये दालचीनी के टुकड़े हम भगोनी में डाल देते हैं। दालचीनी के सारे टुकड़े डाल चुके हैं। मैं अपने लिए बना रहा था, मैंने सोचा दोस्तों के साथ भी शेयर करें। हमें तो जब भी ज़ुकाम खांसी वगैरह सब होती है तो बस ये यूज़ करते हैं। गाँव में कहाँ डॉक्टरों के पास जाते हैं, बिल्कुल कम जाते हैं, सब देसी नुस्खा ही अपनाते हैं। और उसके बाद डालते हैं हम गिलोई। ये नीम गिलोई है, जो गिलोई है जो नीम के पेड़ पर चढ़ी रहती है, इसलिए नीम गिलोई बोलते हैं। ये बुखार में सब में काम आती है, इसके बहुत सारे उपयोग हैं जो मैं आपको अगले वीडियो में बताऊंगा। ये हमने डाल दी थी, है ना। उसके बाद आते हैं तुलसी के पत्ते। ये तुलसी के पत्ते हैं, ये मैंने पहले से तोड़ लिए थे। हमारे तो घर में सब उगे रहते हैं, औषधियाँ उगा रखी है हमने। ये तुलसी के पत्ते। उसके बाद डालते हैं हम अदरक। अदरक को पहले से बांट रखा मैंने, ये अदरक डाल देते हैं। और उसके बाद आता है काली मिर्च। ये जो काली मिर्च है मैं पहले से बांट के तैयार कर रखी है, अब इसको डाल देते। काली मिर्च लिए मैंने एक चुटकी भर, कम से कम 20 के समथिंग काली मिर्च है, 20-25, ये पूरी डाल देते हैं इसमें ना। और उसके बाद आती है लौंग। इसका पाउडर मैंने पहले से बना रखा था, आप अपने अनुसार ले सकते हो। 15-20 लौंग इसमें है, वो डाल देते हैं। उसके बाद इलायची। इलायची बहुत ही अच्छी है अपने लिए, ये भी हम डाल देते हैं। और फिर चम्मच से इसको हिला देते हैं। ये 1.5-2 गिलास पानी नापा तो नहीं मैंने, डाल दिया। बस ये पानी को उबलने देते हैं, स्लो मोशन पे आग चलती रहेगी। और जब तक आधा गिलास पानी न रह जाए तब तक चलने देते हैं। गुड़ भी बचा हुआ अपने लिए, गुड़ भी थोड़ा लेट डालेंगे।
चलने देते हैं, इसको बनने देते हैं, फिर बताता हूँ। नमस्कार दोस्तों, अब इसमें हम गुड़ डाल देते हैं पानी में। एक जोरदार काढ़ा बनके तैयार हो रहा है। अब उसको थोड़ी देर और उबलने देते हैं। दोस्तों, भी पापा आए थे, उन्होंने बोला कि इसमें लहसुन भी डाल दो बेटा, ताकि किसी को अभी वायरल जुकाम बुखार है उसमें आराम मिल जाता है। तो मैं लहसुन भी ले आया। ये जो नुस्खा है इसमें बुखार में, जुकाम में, सब में काम आता है बढ़िया। तो हम इसमें लहसुन भी डाल देते हैं। इससे भी क्या है, अपने को बहुत जल्दी आराम आएगा। सब जो भी चीज़ें डाली मैंने सब एंटीबायोटिक है, कोई वो नहीं है। इसे अपना 2 गिलास में से 1 के समथिंग पानी दे चुका है। और यहाँ तक कि कलर भी देख लो पूरा चेंज हो चुका है। इसमें हम मीठे के लिए गुड़ की जगह सेर ले सकते हैं, मिश्री डाल सकते हैं। शक्कर का उपयोग नहीं करना है आपको। हमारे यहाँ जब भी बुखार, जुकाम, खांसी कुछ भी होती है, बस ये काढ़ा बना देते हैं। सबके लिए कारगर है काढ़ा। थोड़ी देर के लिए और उबलने देते हैं पानी को। दोस्तों, अपना काढ़ा बन के तैयार हो चुका है और ये काढ़ा हम उतार लेते हैं नीचे। 2 गिलास पानी रखा था, देख लो कम से कम आधा गिलास ही पानी बचा है। 2 गिलास ही रखा है ताकि अपने जो भी डाले हैं सब पक्के बड़े तैयार हो जाए, इनका रस निकल जाए। अब इसको अपने को सुबह बनाओ तो छान के रख लो और शाम तक इसका यूज़ कर सकते हो। छोटे बच्चों के लिए अपने जो चम्मच होती है वो आधा चम्मच, बड़ों के लिए 1 चम्मच, छोटा चम्मच पिला सकते हो। कोई सी भी जुकाम हो, बंद नाक हो, सारे इससे ठीक हो जाते हैं। यहाँ तक कि बुखार में भी आराम आता है इससे। तो इसको आपको स्टोर करना है तो कांच की शीशी में कर सकते हो या फिर स्टील वाली कोई हो उसमें। मत करना तो ये बस आप इसको ओनली फॉर 1 दिन के लिए ही रखें, नहीं कि ज़्यादा के लिए। ताज़ा बना के पीते हैं उससे ज़्यादा फ़ायदा होता है। ठीक है दोस्तों, धन्यवाद।